Hello students, how are you? I hope you are good and studying well students. Very nice. This is Seema Tokas, your science teacher and we will begin a new chapter of science बच्चों. तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा साइंस का कौन सा है बच्चों? नेचर्स ट्रेजर. तो जानते हैं बच्चों इस चैप्टर के बारे में नेचर्स के ट्रेजर कौन कौन से हैं. नाउ लेट्स बिगिन इट. Now what you will unlock students, so we will cover these topics in this chapter. Like first is resource or natural treasures, air and its composition, water and its conservations, rainwater harvesting, sunlight and the balance of nature, solar energy, forest and its types, afforestation and deforestation, soil and its formation, rocks and their types, minerals and ore, fossil fuels and its formation. नाउ लेट्स बिगिन विद इंट्रोडक्शन स्टूडेंट्स. वन समर वेकेशन में ही ईशु और रोहित बच्चों जाते हैं अपने ग्रैंडफादर के गांव में, विलेज में, और वो काफ़ी एक्साइटेड है और थोड़े से वरिड भी हैं. सो देयर इज़ नो इंटरनेट एंड टीवी देयर, क्योंकि वहाँ पर ना तो टीवी है ना कोई इंटरनेट कनेक्शन है. और इशू ये सब चीज़ें सोचता है अब क्या होगा, व्हाट विल वी डू ऑल डेयर, पूरा दिन हम करेंगे क्या वहाँ पर. दादाजी स्माइल करते हैं, कम विद मी टुमारो मॉर्निंग, आई शो यू रियल ट्रेजर्स, मैं तुम्हें रियल जो नेचर्स ट्रेजर है वो शो करूँगा. तो मॉर्निंग में चलेंगे. नेक्स्ट डे बच्चों अब जैसे ही सन बिगिन टू राइज तो दादाजी उनको लेकर जाते हैं नियर बाय फॉरेस्ट में. सनलाइट फिल्टर करती है जहाँ पे थ्रू द फॉरेस्ट, और एयर वॉज फ्रेश, जहाँ पर हवा बिल्कुल फ्रेश थी. फॉरेस्ट हमें क्लीन एयर देता है ब्रेथ के लिए, दादाजी बताते हैं, और ये फर्स्ट ट्रेजर है. देन आगे वो बढ़ते हैं और पहुँचते हैं नियर बाय रिवर. इशू डिप्ड हिज हैंड एंड इट्स सो कूल, कि पानी नदियों का कितना ठंडा है और हंसने लग जाता है. दिस वाटर इज यूज्ड फॉर ड्रिंकिंग, और बताते हैं कि इसको हम पीने के लिए, क्लीनिंग के लिए, फार्मिंग और बादिंग के लिए यूज करते हैं. दैट इज द सेकंड ट्रेजर. अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं, ग्रीन एग्रीकल्चर को देखते हैं, फार्मर्स को देखते हैं जो उसमें काम कर रहे हैं. रोहित पूछने लग जाता है हाउ डू दीज प्लांट्स ग्रो, और ये जितने भी प्लांट्स हैं वो कैसे ग्रो करते हैं दादाजी, क्योंकि इनको सनलाइट की ज़रूरत होती है, सॉयल, वाटर, सब चीज़ें चाहिए जो नेचर से ही इनको गिफ्ट के रूप में मिलता है, उसी से ही अपना काम करते हैं, मतलब अपने कैप ग्रो करते हैं खुद भी. इवन द फूड वी ईट द बिगेस्ट ट्रेजर फ्रॉम नेचर. देन अब घर पर आते हैं, दादाजी उनको शो करते हैं सोलर कुकर, जिस हीटिंग देयर लंच, कि अपने लंच को किस तरह से हीट कर रहे हैं यहाँ पर सोलर कुकर के थ्रू और सनलाइट यूज़ करते हुए. स्माइल करते हैं, इशू देखने लग जाता है, आसपास देखता है और विस्पर करता है, वी नेवर नोटिस हाउ मच नेचर गिव्स अस, कि मैंने कभी नोटिस ही नहीं की, ये चीज़ें पता ही नहीं था कि ये सब चीज़ें हमें नेचुरल मिली हुई हैं और नेचर ने हमें दी हुई है. रोहित नॉडेड, एयर, वाटर, सन, ट्रीज, दे आर ऑल ट्रेजर्स. Now resource or natural treasures बच्चों. A resource or treasure is something that we get from nature or the environment that help us to meet our daily requirements and improve our lives in better way. Natural treasures can be air, water, sun, food, etc. ये natural कह सकते हो बच्चों, ये natural treasures हैं सभी. For example अगर हम पानी पीते हैं तो पानी को यूज़ करते हैं बच्चों किन चीज़ों के लिए, वाटर के अगर यूज़ बताएं तो ड्रिंकिंग में, कुकिंग में, फार्मिंग में, और ट्रीज फॉर वुड, फर्नीचर और पेपर के लिए यूज़ करते हैं. कोल एंड ऑयल का बच्चों रनिंग मशीन्स अगर करनी होती है, इंडस्ट्रीज रन करनी होती है तो कोल और ऑयल का यूज़ करते हैं. सनलाइट बच्चों, सोलर एनर्जी के लिए हम सनलाइट का यूज़ करते हैं. तो ये बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है बच्चों हमारे पास जिनको हम रीयूज भी कर सकते हैं. एंड जो कुछ हमारे पास ऐसे रिसोर्सेज भी होते हैं जो काफ़ी लिमिटेड होते हैं, उनको बच्चों केयरफुली तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए. सो 2 टाइप्स के रिसोर्सेज होते हैं. सबसे पहले रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहलाते हैं. रिन्यूएबल रिसोर्सेज बच्चों वो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं जिनको आप रिप्लेस या रिन्यूड कर सकते हो ओवर अ पीरियड ऑफ ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम के बेस पर बच्चों, और ये अवेलेबल होते हैं नेचर के अंदर ही, लार्ज अमाउंट में हमारे पास मिलते हैं और इजीली बच्चों आप रिप्लेस भी नहीं कर सकते. और यहाँ पर दिया गया प्रोसेस बच्चों रिप्लेनिश्ड का नेचुरली तरीके से, एग्जांपल जैसे कि सनलाइट हमारे पास अवेलेबल होती है बच्चों, एवरीडे हमें मिलती है, तो इसको हम प्रोड्यूस कर सकते हैं सोलर एनर्जी में. देन विंड जो यूज़ होती है तो विंड मिल्स रन कर सकते हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सकती है. वाटर जो रिवर से हमें मिलता है, डैम से मिल सकता है, तो हम इसको हाइड्रो
इलेक्ट्रिक पावर्स में यूज कर सकते हैं, इरिगेशन प्रोसेस में भी इसका यूज कर सकते हैं। प्लांट्स और ट्रीज बच्चों रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं बिकॉज न्यू प्लांट्स जल्दी से ग्रो कर जाता है थ्रू एफोरेस्टेशन। देन ये चीजें हमें ध्यान रखनी चाहिए बच्चों, रिन्यूएबल एंड न्यू प्लांट्स कैन बी ग्रोन थ्रू एफोरेस्टेशन। नाउ नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं बच्चों? ऐसे रिसोर्सेज बच्चों कैन नॉट बी रिप्लेस, जिनको आप रिप्लेस कर ही नहीं सकते, शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए यूज कर सकते हो। देन टेक मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं बच्चों उसको बनने में, मतलब इतने साल लगेंगे, मिलियंस ऑफ ईयर्स, तब तक तो हम ही नहीं रहेंगे बच्चों। तो इसका मतलब वो हमारे पास बहुत लिमिटेड मात्रा में है, जिसमें कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, मिनरल है लाइक आयरन, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड। तो ये रिसोर्सेज बच्चों यूज किए जाते हैं फ्यूल के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए, मशीन्स, बिल्डिंग्स एंड मैनी प्रोडक्ट्स के लिए। सो एक बार बच्चों ये कंज्यूम हो जाते हैं तो आप इनको दोबारा से रिन्यूड नहीं कर सकते लाइफ टाइम। So using non-renewable resources also cause pollutions और contributes to global warming by damaging the environment. So इस चैप्टर में बच्चों हम डिस्कस करेंगे several natural treasures के बारे में डिटेल में। Now air and its compositions बच्चों, air एक मिक्सचर है बच्चों गैसेस का, and that surrounds the earth is very important for the survival of all living beings. It is not visible to us but we can feel it, especially when it moves as wind. तो आप इसको फील कर सकते हो एयर को बच्चों, जब ये चलती है, मूव करती है तो आप इसको फील करते हैं। एयर एक्चुअली बच्चों कंपोज्ड है सेवरल गैसेस का। मोस्ट एबंडेंट गैस नाइट्रोजन है इसके अंदर बच्चों, जो यहाँ पर 78% होती है। नाइट्रोजन गैस बच्चों सपोर्ट करती है नॉट बर्निंग एंड ब्रीदिंग बट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स। ऑक्सीजन की बात करी जाए तो सेकंड मोस्ट एबंडेंट गैस है, हवा के अंदर जो पाई जाती है बच्चों 21% होती है, और ये एसेंशियल होती है ब्रीदिंग के लिए, सपोर्ट बर्निंग। अनदर गैस प्रेजेंट होती है स्मॉल अमाउंट में, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है 0.04%, और प्लांट्स यूज कार्बन डाइऑक्साइड ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान अपना खाना बनाने के लिए यूज करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का। बिसाइड्स Beside these air contains other gases भी होती है, उनके अंदर आर्गन भी पाया जाता है, and other make up the 0.96% gases are insert and do not react easily. एंड एयर ऑल्सो कंटेन्स वाटर वेपर भी होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स भी पाए जाते हैं एयर के अंदर बच्चों। वाटर वेपर जो हवा में मौजूद होते हैं एंड ह्यूमिडिटी कॉज करते हैं, क्लाउड फॉर्मेशन बनाते हैं, रेनफॉल होती है जिसकी वजह से डस्ट पार्टिकल्स काफ़ी हेल्पफुल होते हैं इन द कंडेंसेशन ऑफ वाटर वेपर्स इन द फॉर्म रेन। सो एयर काफ़ी वैल्यूबल नेचुरल रिसोर्स है बच्चों, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेजर्स के रूप में यूज की जाती है। एयर इज अ ट्रेजर्स बिकॉज इट इज द वन मोस्ट इंपॉर्टेंट गिफ्ट्स ऑफ नेचर दैट सपोर्ट्स लाइफ ऑन अर्थ। नाउ फन फैक्ट कॉर्नर के अंदर बच्चों, ह्यूमन can survive approx 3 weeks without food and about 3 days without water. 3 दिन बच्चों बिना खाने के रह सकता है, 3 weeks तक सॉरी, and 3 days तक वो बिना पानी के भी रह सकता है, बट ओनली फ्यू मिनट्स विदाउट ऑक्सीजन। लेकिन ऑक्सीजन अगर बच्चों मिनटों में ही नहीं मिलती, फ्यू मिनट्स भी नहीं मिलेगी तो डेड हो जाएंगे। दिस शोज हाउ ऑक्सीजन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर सर्वाइवल, इवन मोर इंपॉर्टेंट देन फूड एंड वाटर। नाउ एप्लीकेशन फॉर एयर बच्चों, देयर आर वेरियस एप्लीकेशन है एयर की डे टू डे लाइफ में। सबसे पहले ब्रीदिंग, तो ह्यूमन और एनिमल्स बच्चों रिक्वायर होती है उनको ऑक्सीजन की फ्रॉम द एयर टू ब्रेथ फॉर सर्वाइवल के लिए। फोटोसिंथेसिस, प्लांट्स को बच्चों जरूरत होती है एयर में कार्बन डाइऑक्साइड की, जो एयर में मौजूद होती है अपना खाना बनाने के लिए, हेल्प ऑफ क्लोरोफिल। नाउ बर्निंग, एयर सपोर्ट करता है बच्चों बर्निंग के लिए भी बिकॉज द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन गैस। नाउ विंड एनर्जी, विंड यूज की जाती है जनरेट इलेक्ट्रिसिटी के लिए सेवरल विंड मिल्स के थ्रू भी। फ्लाइंग, एयर जो होती है बच्चों बर्ड्स को, इंसेक्ट्स को या एयरप्लेन्स को फ्लाई करने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। फिलिंग ऑब्जेक्ट्स, एयर इज फिल्ड इन टायर्स में भरी जाती है, बैलून्स में, स्पोर्ट्स बॉल्स के अंदर, फुटबॉल और बास्केटबॉल्स में भी एयर फिल की जाती है। कूलिंग एंड ड्राइंग प्रोसेस के लिए भी एयर काफ़ी यूजफुल होती है, फैंस, एयर कूलर्स फॉर ड्राइंग क्लोथ्स में। नाउ कंप्रेस्ड एयर यूज की जाती है स्प्रे कैंस के लिए, हेयर ड्रायर्स और मशीन्स इन इंडस्ट्री में। रेन, एयर कैरीज करती है वाटर वेपर विच हेल्प्स इन क्लाउड फॉर्मेशन एंड रेन। नाउ साउंड ट्रांसमिशंस, एयर हेल्प्स इन ट्रांसमिशंस ऑफ साउंड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। नाउ एक्सपेरिमेंट टाइम में बच्चों एम दिया गया टू ऑब्जर्व हाउ मूविंग एयर मेक्स ऑब्जेक्ट मूव
यूजिंग अ फिरकी और द पिन व्हील। तो इसमें मटेरियल रिक्वायर्ड होगा बच्चों, एक स्क्वायर शीट ऑफ पेपर आपको जरूरत होने वाली है, पेंसिल विद इरेजर लेंगे, पेन, सीजर्स, रूलर्स एंड अ बीड ऑफ अवेलेबल, अगर अवेलेबल है तो बीड भी ले लेंगे बच्चों। प्रिंसिपल्स में मूविंग एयर एक्सर्ट्स अ फोर्स विच कैन मेक लाइट वेट ऑब्जेक्ट्स लाइक अ पेन व्हील रोटेट। प्रोसीजर में एक स्क्वायर पीस ऑफ पेपर लेंगे, ड्रॉ करेंगे 2 डायगोनल लाइंस फ्रॉम कॉर्नर टू कॉर्नर टू फाइंड द सेंटर, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है बच्चों, सेम पिक्चर में वही फॉलो करना है, उसको कट करना है डायगोनल लाइन को, और स्टॉपिंग अबाउट 2 सेंटीमीटर बिफोर द सेंटर। अब इसे फोल्ड करेंगे कॉर्नर से फ्रॉम ईच ट्राइंगल इनटू द सेंटर्स एंड होल्ड देम टुगेदर, देन पुश करेंगे उस पिन को थ्रू द सेंटर्स वेयर द कॉर्नर्स मीट, जहां पर कॉर्नर्स मिल रहे हैं फिक्स करेंगे इनटू द इरेजर एंड पेंसिल को भी। अब इसको स्मूदर स्पिनिंग बन जाएगा एंड ऐड करना है बीड को भी बिटवीन द पेपर एंड पेंसिल। नाउ ब्लो ऑन द विंड व्हील एंड take it into the wind and watch it spin. Now observation में the pin wheel start करती है rotating करना when air is blown on it and when the wind passes over it. Now inference, moving air has force, moving air में बच्चों force भी होती है and object move करता है जिसकी वजह से, तो यहाँ पर ये show करता है that air through invisible can do work and exert pressure. नाउ बच्चों गोएड के अंदर विंड मिल जो होती है वो मैन मेड मशीन है बच्चों, दैट यूजेस द पावर ऑफ द विंड टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, और इसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस होती है। जब विंड ब्लो करती है तो ये रोटेट करते हैं इसके ब्लेड्स बच्चों अच्छे से, एंड ये स्पिनिंग मोशन टर्न्स होता है शाफ्ट कनेक्टेड टू द जनरेटर के अंदर, विंड देन द प्रोड्यूसेस इलेक्ट्रिक करंट। एंड विंड एनर्जी काफ़ी क्लीन है, रिन्यूएबल है, डज नॉट पॉल्यूट द एनवायरमेंट, और इस वजह से एनवायरमेंट भी पॉल्यूट नहीं होता है। देन जनरेट अल्टरनेटिव टू फॉसिल फ्यूल्स, मॉडर्न टाइम्स के अंदर विंड मिल्स जो थी बच्चों से विंड टर्बाइंस भी कहा जाता था, वाइडली यूज की जाती थी फार्म्स वगैरह के अंदर बच्चों ये, एंड ऑफिसेज में भी यूज करते थे इनको, सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी टू होम्स, ऑफिसेज, इंडस्ट्री में सप्लाई की जाती थी इनसे बनी वाली बिजली भी। नाउ सम फेमस विंड फार्म्स इन इंडिया इंक्लूड द मबडल विंड फार्म इन तमिलनाडु, वन ऑफ द लार्जेस्ट इन एशिया कहा जाता है, एंड नोन फॉर इट स्ट्रॉन्ग एंड स्टेडी विंड्स के थ्रू वो जाना जाता है। जैसलमेर विंड पार्क है बच्चों जो लोकेट है राजस्थान के अंदर, इज ऑल्सो मेजर विंड एनर्जी प्रोजेक्ट, लोकेट हुआ था डेजर्ट में। वाइल द नेक्स्ट है बच्चों ब्रह्मनेवेलर विंड फार्म इन महाराष्ट्र, यूज किया गया हिली रीजन्स में, जिसके अंदर भी बच्चों इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की गई। इस तरह से विंड फार्म्स के अंदर भी ये यूज किए जाते हैं। Now let's practice में दिए गए हैं बच्चों some questions, you have to give them answer. Define natural treasures, give 2 examples, write down करेंगे. Difference between the renewable and non-renewable resources. Write a short note on the composition of air. What do you mean by windmill? Name any 2 windmill. Give any 2 application of air. Now water and its कंजर्वेशन स्टूडेंट्स, तो हमने जैसे पता है वी हैव ऑलरेडी लर्नड मैनी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वाटर इन द प्रीवियस चैप्टर बच्चों, हमने पढ़े थे अ जर्नी थ्रू द स्टेट्स ऑफ वाटर। सो वाटर जो है बच्चों वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज है ऑन द अर्थ, जिसमें आप कवरिंग करते हैं अबाउट 71% ऑफ प्लैनेट सरफेस। इट इज फाउंड ऑफ ओशन, तो ये कहाँ कहाँ पाया जाता है बच्चों? ओशन में, सीज में, रिवर्स में, लेक्स में, ग्लेशियर्स, अंडरग्राउंड सोर्सेज एंड इवन इन द एटमॉस्फेयर। मोस्ट ऑफ द वाटर बच्चों अवेलेबल है अर्थ पर, वो भी सॉल्टी फॉर्म में, और ये ओशन और सीज में ही पाया जाता है, विच इज नॉट सुटेबल फॉर ड्रिंकिंग और इरिगेशन। ओनली स्मॉल परसेंटेज ऑफ फ्रेश वाटर ही बच्चों हम यूज कर सकते हैं, जो कि रिवर्स, लेक्स, ग्लेशियर और अंडरग्राउंड रिजर्वर में ही हमारे पास मिलता है। फ्रेश वाटर यूज किया जाता है बच्चों ड्रिंकिंग में, फार्मिंग, इंडस्ट्रीज, हाउस होल्ड नीड्स में, एंड रेन भी बच्चों काफी इंपॉर्टेंट सोर्स है जिससे हमें पानी मिलता है, फ्रेश वाटर मिलता है थ्रू द वाटर साइकिल। ग्राउंड वाटर, वेल्स, हैंड पंप जो होते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग में यूज किए जाते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट सोर्स के रूप में, एंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वाटर वाइजली और कंजर्व करना। एंड फ्रेश वाटर इज लिमिटेड बच्चों, तो इसलिए हमें पानी को हमेशा बहुत ध्यान से यूज करना चाहिए, वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। नाउ एक्टिविटी में बच्चों वाटर वेस्टेज इंस्पेक्शंस यहाँ पर दिया गया है कि बच्चे यहाँ पर करेंगे टेक पार्ट इन द ऑब्जर्वेशन करेंगे एक्टिविटी की अपने घर पे ही, और अंडरस्टैंड करेंगे कि वाटर क्या वेस्ट किया जा रहा है, नहीं किया जा रहा है, डेली लाइफ में देखेंगे केयरफुली तरीके से, और वाटर को कंज्यूम करना ज़रूर सीखेंगे। और उसी के बेस पर बच्चों यहाँ पर आप कितने लोग क्या कौन कौन सी एक्टिविटी करने वाले हैं वो एक दूसरे से शेयर भी करेंगे, कि अपना फाइंडिंग करते हुए स्टूडेंट्स नीड टू ड्रॉ अ टेबल बनाएंगे, कॉलम्स बनाएंगे अपने एक्टिविटी के बेस पर। नाउ पॉल्यूशन इज द
harmful or undesirable change in an environment caused by the unwanted substances called the pollutants। तो पोल्यूशंस बच्चों जिसे प्रदूषण कहा जाता है, काफ़ी हार्मफुल और अनडिजायरेबल चेंजेस है जो हमें एनवायरनमेंट में देखने को मिलता है। और ये सब्सटेंसेज बच्चों, अनवांटेड सब्सटेंसेज जब हवा में मिल जाते हैं तो पॉल्यूटेंट्स होना शुरू हो जाता है। ये हवा, पानी, हमारी ज़मीन पर, लैंड पर और सब चीज़ों पर इफेक्ट डालता है और हमारे लाइफस्टाइल पर भी बच्चों काफ़ी डर्टी और अनसेफ बन जाता है इनकी वजह से। वन मेजर टाइप ऑफ पोल्यूशन है जिसे कहा जाता है बच्चों वाटर पोल्यूशन, जिसकी वजह से हार्मफुल केमिकल्स, वेस्ट, सेवेज डंप्ड हो जाते हैं रिवर्स में, पोन्ड्स में या ओशंस में। हम गंद डाल देते हैं बच्चों जिसकी वजह से केमिकल वेस्ट, सेवेज होते हैं और वाटर पोल्यूशन जल्दी से हो जाता है, जिससे पानी बिल्कुल गंदा हो जाता है, हार्मफुल हो जाता है, जिससे हम पी भी नहीं सकते और एनिमल्स भी नहीं पी सकते। एक्वेटिक लाइफ के लिए भी काफ़ी हार्मफुल होता है। कॉमन कॉजेज ऑफ वाटर पोल्यूशन बच्चों जिसमें इंक्लूड होता है हम डंपिंग, फैक्ट्री वेस्ट इसमें डाला जाता है, हाउस होल्ड गार्बेज डाल देते हैं, प्लास्टिक डाल देते हैं पानी के अंदर, ऑयल स्पिल्स इनटू वाटर बॉडीज जिसकी वजह से वाटर पोल्यूशन बढ़ता है बच्चों और डिसीज भी बढ़ती है। और जितना कि हमने पहले भी बात की बच्चों, जितने भी एक्वेटिक एनिमल हैं पानी में रहने वाले वो बीमार हो जाते हैं और मर भी जाते हैं। तो इसलिए हमें बच्चों अपने प्लेनेट को और अपने वाटर को सेफ रखना चाहिए और कंजर्व करना चाहिए। फ्रेश वाटर को पोल्यूट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। नाउ रेन वाटर हार्वेस्टिंग बच्चों इट इज़ अनदर इम्पॉर्टेंट मेथड है जिसमें आप रेन वाटर कलेक्ट होता है, स्टोर किया जाता है टैंक्स में अंडरग्राउंड में फॉर फ्यूचर यूज़ के लिए। प्लांटिंग मोर ट्रीज और एफोरेस्टेशंस भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं जिसकी वजह से वाटर साइकिल चलती रहती है एंड सरफेस रन ऑफ। रीयूजिंग वाटर बच्चों फ्रॉम वॉशिंग वेजिटेबल्स फॉर वाटरिंग प्लांट्स इन ऑल्सो गुड प्रैक्टिस। एवरी स्मॉल एफर्ट कैन मेक अ बिग डिफरेंस इन सेविंग वाटर फॉर आवरसेल्फ एंड फ्यूचर जनरेशन। हाउ रेन वाटर इज हार्वेस्टेड? सो फर्स्ट में बच्चों कलेक्शन ऑफ रेन वाटर। सो रेन वाटर कलेक्ट करना है आपको रूफ टॉप्स पर, टेरेस, ओपन ग्राउंड्स एंड अदर सरफेसेस ड्यूरिंग रेनफॉल। नाउ ट्रांसपोर्टेशन होता है बच्चों। सो कलेक्टेड जो रेन वाटर होता है वो फ्लो करके हुए थ्रू पाइप्स और ड्रेन से चला जाता है स्टोरेज टैंक के अंदर और अंडरग्राउंड पिट के अंदर। फिल्ट्रेशन बच्चों जब प्रोसेस आता है तो रेन वाटर इज देन पास थ्रू द फिल्टर मेड ऑफ सैंड, ग्रेवल एंड चारकोल टू रिमूव डस्ट, लीव्स एंड अदर इम्प्योरिटीज। स्टोरेज द क्लीन वाटर इज फर्दर स्टोर्ड इन टैंक्स, वेल्स एंड अंडरग्राउंड रिजर्वरी फॉर फ्यूचर यूज। नेक्स्ट बच्चे यूसेज, स्टोर्ड वाटर यूज किया जाता है वाटरिंग प्लांट्स के लिए, क्लीनिंग के लिए, फ्लशिंग टॉयलेट्स के लिए, समटाइम्स फॉर ड्रिंकिंग। आफ्टर प्रॉपर प्यूरिफिकेशंस के बाद ही आप ड्रिंकिंग के लिए इसको यूज कर सकते हैं। ना बच्चों वन स्टेप अहेड के अंदर दिया गया है कि स्टैप वेल इज अ ट्रेडिशनल वाटर स्टोरेज स्ट्रक्चर होता था बच्चों जो बिल्ड किए जाते थे डीप इनटू द ग्राउंड, जैसे कि आप देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर पिक्चर में दिखाया गया है। और मेनली बच्चों इन ड्राई रीजन्स ऑफ इंडिया में इसको यूज किया जाता था। सीरीज ऑफ स्टेप्स बच्चों यहाँ पर बनाए जाते थे लीडिंग डाउन टू द वाटर लेवल्स, अलाउइंग पीपल टू कलेक्ट वाटर इवन व्हेन द लेवल इज लो। तो यहाँ पर लोग कलेक्ट भी करते थे, सीढ़ियों से उतरते थे और पानी लेकर भी आते थे बच्चों। इसका एक बड़ी मात्रा में यूज किया जाता था। पहले के टाइम में ब्यूटीफुली इसको डिजाइन किया जाता था विद कार्व्ड स्टोन के साथ पिलर्स बनाए जाते थे वुमेन्स के लिए। एंड डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया में बच्चों इसे जाना जाता है बावड़ी के नाम से या फिर बावली के नाम से इन नॉर्दर्न इंडिया में। एंड वाव इन गुजरात के अंदर एंड राजस्थान के अंदर फेमस एग्जाम्पल है बच्चों इसमें रानी की वाव इन पाटन एंड गुजरात विच इज यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में इसे घोषित किया गया है। नाउ फन फैक्ट कॉर्नर में दिया गया है बच्चों वर्ल्ड वाटर डे जो सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 22 मार्च टू स्प्रेड अवेयरनेस अमंग द पीपल, ताकि वो फ्रेश वाटर की इंपॉर्टेंस को समझ पाए और वाटर को कंजर्व भी करें। नाउ सनलाइट एंड द बैलेंस ऑफ नेचर। सन जो मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है बच्चों वेरियस लाइफ फॉर्म्स ऑन अर्थ, प्लांट्स है, एनिमल्स है, इन्हीं पर डिपेंड है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली से बच्चों अपने सर्वाइव के लिए सनलाइट उनको बहुत ज़रूरत होती है। प्लांट्स यूज़ करते हैं सनलाइट का फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में, जिसमें प्रोसेस के अंदर क्लोरोफिल द ग्रीन पिगमेंट जो लीव्स पर पाया जाता है एब्जॉर्व करती हैं सनलाइट को और यूज़ करती हैं और इसके बाद कन्वर्ट करती है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर इनटू ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन में बदलता है। तो इस तरह से बच्चों ग्लूकोज जो है एनर्जी देता है पौधों को टू परफॉर्म वेरियस लाइफ एक्टिविटीज़ के लिए, जिससे वो ग्रो करते हैं, फ्लावर्स मेक बनते हैं, फ्रूट्स बनते हैं और सीड्स भी बनते हैं। फोटोसिंथेसिस इक्वेशंस कैन बी रिप्रेजेंटेड एज सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर प्लस सनलाइट, उससे ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन। तो ये प्रोसेस बच्चों सिर्फ पौधों में ही ग्रो नहीं करता, ये बल्कि रिलीज करता है ऑक्सीजन को भी इनटू द एनवायरनमेंट विच इज़ वेरी एसेंशियल फॉर एनिमल और ह्यूमंस के लिए, क्योंकि हम तो ब्रेथ करते हैं बच्चों, तो ऑक्सीजन हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एनिमल्स कैन नॉट यूज सनलाइट डायरेक्टली,
जैसे कि बच्चों हम सनलाइट को डायरेक्टली यूज़ नहीं करते हैं, बहुत कम चीज़ों के लिए हम खुद नहीं लेते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों से बना सकते हैं। सनलाइट से अलग अलग फॉर्म में यूज़ करते हैं इनडायरेक्टली तरीके से। ऐसे एनिमल भी बच्चों डायरेक्टली तरीके से सनलाइट का यूज़ नहीं करते, वो एनर्जी लेते हैं कंज्यूमिंग प्लांट्स के थ्रू, ईटिंग अदर एलिमेंट्स, या फिर एनिमल्स खाते हैं, पौधे खाते हैं। पौधे को एनर्जी कहाँ से मिल रही है? सनलाइट के लिए। तो यहाँ पर सनलाइट से जो एनर्जी मिल रही है, पौधे जिसका यूज़ कर रहे हैं, तो इनडायरेक्टली तरीके से एनिमल उनको खाते हैं। नाउ सनलाइट ऑल्सो प्ले अ वाइटल रोल इन मेंटेनिंग द बैलेंस ऑफ द इकोसिस्टम। सो एनर्जी एनिमल्स get actually originates from the sun, pass through the food chain। तो इसमें सन, फिर ग्रास, डियर, लायन, वल्चर, फंगी एंड बैक्टीरिया। कुछ रेप्टाइल्स भी होते हैं जिसमें लिजर्ड है, चैमेलियन है, स्नेक्स हैं, जो बच्चों सनलाइट में बैठते हैं उनकी बॉडी को वार्म करने के लिए। दे कैन नॉट प्रोड्यूस देयर ओन बॉडी हीट। सनलाइट ऑल्सो हेल्प करती है बच्चों रेगुलेट करने के लिए अर्थ टेम्परेचर को, सपोर्ट करती है वाटर साइकिल को भी बाय कॉजिंग एवोपरेशन प्रोसेस एंड ट्रांसपेरेशन प्रोसेस के थ्रू। बिना सनलाइट के बच्चों पौधे ग्रो नहीं करेंगे, ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, ऑक्सीजन प्रोड्यूस भी नहीं होगी, और लिविंग थिंग्स जितने भी बच्चों लिविंग बींग्स रहते हैं इवेंचुअली तरीके से उनको एनर्जी और वार्मथ नहीं मिल पाएगी, तो यहाँ पर लाइफ पॉसिबल ही नहीं हो पाएगी। इसलिए सनलाइट बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। नाउ स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं सन, देन ग्रास, डियर, फिर डियर को कौन खा रहा है? लायन खा रहा है, वल्चर खा रहा है, फंगी एंड बैक्टीरिया। तो ये एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है इकोसिस्टम में। नाउ सोलर एनर्जी बच्चों, इट इज द एनर्जी वी गेट फ्रॉम द सन रेज। सोलर एनर्जी हमें सन रेज से मिलती है, सूरज की किरणों से मिलती है। ये बच्चों एक फॉर्म ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है। इसका मतलब होता है इट इज अवेलेबल इन द अनलिमिटेड अमाउंट्स एंड मे नेवर रन आउट। तो अनलिमिटेड अमाउंट्स में आप इसको यूज भी कर सकते हो। ये एनर्जी बच्चों यूज की जाती है इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए, हीट वाटर के लिए, इवन कुक फूड करने के लिए भी इसको यूज करते हैं, लाइक कुकर्स। सोलर एनर्जी कैप्चर की जाती है यूजिंग सोलर पैनल्स विच कॉन्स्टिट्यूट सोलर सेल्स। ये सेल्स बच्चों ऑब्जर्व होते हैं, कैसे ऑब्जर्व करते हैं? सनलाइट एंड कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी में। देन सनलाइट फॉल होती है सोलर पैनल के ऊपर, सोलर सेल्स बच्चों कन्वर्ट कर देते हैं सनलाइट को इलेक्ट्रिक करंट के अंदर, और इलेक्ट्रिसिटी इस तरह से जनरेट होती है, नीदर यूज्ड इमीडिएटली और स्टोर्ड इन बैटरीज फॉर फर्दर यूज। एग्जाम्पल बच्चों, सोलर कुकर यूज किए जाते हैं स्कूल्स में, यूनिवर्सिटी में, होम्स में फॉर कुकिंग फूड विदाउट गैस। सोलर लैंप्स और जो लाइट्स होते हैं बच्चों टाउन, विलेजेस और पार्क्स में यूज किए जाते हैं। सोलर पावर्ड इलेक्ट्रिक गैजेट्स भी यूज किए जाते हैं, कैलकुलेटर और वॉचेस भी यूज की जाती हैं। सोलर पैनल ऑन रूफटॉप्स और शॉप्स, मॉल्स, हाउसेज और हॉस्पिटल्स में भी यूज किए जाते हैं। नाउ एडवांटेजेस ऑफ सोलर एनर्जी बच्चों, सो बहुत सारे वेरियस एडवांटेजेस हैं सोलर एनर्जी के लिए, क्योंकि ये रिन्यूएबल एनर्जी है बच्चों, इको फ्रेंडली है। तो आप इसको देख सकते हैं किस तरह से ये पॉल्यूशन फ्री भी होती है। इट डज नॉट कॉज पोल्यूशन, सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों, और इलेक्ट्रिसिटी को सेव करती है, साथ में बाय रिड्यूसिंग द इलेक्ट्रिसिटी बिल। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें सोलर पैनल का आप यूज़ कर सकते हो। दे यूज मोस्ट यूजफुल थ्रू रिमोट एरियाज एंड आइडल द विलेजेस वेयर इलेक्ट्रिसिटी इज नॉट अवेलेबल। जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। डिसएडवांटेजेस ऑफ सोलर एनर्जी क्या है बच्चों? ये डिपेंड होती है कंप्लीटली सनलाइट पर ही, डज नॉट वर्क वेल। क्लाउडी डेज होते हैं जहां पर रात हो जाती है तो ये वर्क नहीं करती है। खरीदना और इंस्टॉल करना सोलर पैनल्स को थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि ह्यूज कैपिटल्स इसको लिए चाहिए, मतलब एक अच्छी अमाउंट होनी चाहिए, और इसमें लार्ज एरिया में ही ये पैनल्स को सेटअप किया जाता है। ड्यू टू द वेरिएबल इंटेंसिटी ऑफ सनलाइट वेदर इज सम प्लेसेस नॉट ऑल द एरियाज गेट स्ट्रॉन्ग सनलाइट थ्रू आउट द ईयर। Now let us practice में बच्चों, some questions are here, you have to complete them. Define pollution. What do you mean by rainwater harvesting? When the World Water Day is celebrated, how the solar energy appliances work? Give any 2 disadvantages of solar energy. फॉरेस्ट एंड इट्स टाइप्स बच्चों, फॉरेस्ट लार्ज एरिया, मतलब जो लार्ज एरिया में ट्रीज होते हैं, शब्स होते हैं, ग्रासेस, एनिमल्स, बर्ड, इंसेक्ट्स रहते हैं, तो ये सभी वैरायटी जहाँ पर मिलती है, एक लैंड बड़ा एरिया कवर्ड होता है इन सभी चीज़ों से, तो इनको फॉरेस्ट कहते हैं बच्चों। ये कंप्लीटली नेचुरल सिस्टम है जिसमें बच्चों लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ।
फॉरेस्ट आर कॉल्ड नेचुरल रिसोर्सेज बच्चों। तो फॉरेस्ट को नेचुरल रिसोर्सेज कहा जाता है क्योंकि ये हमें प्रोवाइड कराते हैं इंपॉर्टेंट थिंग्स सर्विसेज के लिए, जो हमारी लाइफ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हमें प्रोड्यूस देते हैं एंड दे गिव्स अस मैनी प्रोडक्ट्स लाइक ऑक्सीजन मिलती है हमें, इनसे टिम्बर मिलते हैं, फ्यूल वुड मिलते हैं, फ्रूट्स एंड नट्स, हनी, गम, हर्ब्स एंड मेडिसिनल प्लांट्स भी हमें फॉरेस्ट से मिलते हैं। फॉरेस्ट बच्चों बहुत तरीके से हमारे लिए यूजफुल है क्योंकि ये कंट्रोल करता है क्लाइमेट को बाय ऑब्जर्विंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीजिंग ऑक्सीजन थ्रू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। एंड फॉरेस्ट का बच्चों इंपॉर्टेंट रोल जो है वो वाटर साइकिल को भी मेंटेन करता है, क्लाउड फॉर्मेशंस में या फिर बारिश आने में इनका बहुत अहम रोल होता है। रूट्स जो होती है बच्चों पेड़ों की, वो होल्ड करके रहती है, जिसकी वजह से सॉइल इरोजन नहीं होता है, लैंडस्लाइड नहीं होती है और फ्लड्स भी नहीं आती है। देन एयर प्योरिफिकेशन का भी काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है बच्चों, जो फॉरेस्ट में किया जाता है। ने प्रोवाइड हैबिटेट द वाइड रेंज ऑफ वाइल्ड एनिमल्स। तो यहाँ पर हैबिटेट भी मिलता है, बहुत पशुओं का, जानवरों का, पक्षियों का घर भी होते हैं बच्चों, जिसमें बहुत सारे रेप्टाइल्स रहते हैं, बर्ड्स रहते हैं, इंसेक्ट्स रहते हैं, जो बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट करते हैं। फॉरेस्ट बच्चों ऐसे भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेंटेन करते हैं इकोसिस्टम को और बैलेंस बनाकर रखते हैं नेचर के अंदर। मेजर पार्ट ऑफ फूड चेन में भी बच्चों आप प्रोड्यूसर्स को देखेंगे एंड कंज्यूमर्स और हर्बीवोर्स में। तो इस तरह से बच्चों ये एक बैलेंस बना के काम करते हैं और एक लेवल को मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट है बच्चों एफोरेस्टेशन एंड डिफोरेस्टेशन। Afforestation and deforestation में बच्चों in this process of afforestation planting of trees done in those area where there were no forest before, while deforestation is cutting down or clearing of trees from forested lands for farming, बिल्डिंग और इंडस्ट्रीज। तो बच्चों ऐसा प्रोसेस है एफोरेस्टेशन प्लांटिंग के अंदर जिसमें पेड़ पौधे काटे जाते हैं, और डिफोरेस्टेशन बच्चों जिसमें कटिंग डाउन किया जाता है। डिफोरेस्टेशन के अंदर मेन पौधों को काटा जाता है बच्चों, क्लियर कर दिया जाता है ट्रीज को, फार्म बना दिए जाते हैं, बिल्डिंग्स बना दी जाती हैं, इंडस्ट्रीज बना दी जाती है। एफोरेस्टेशन में बच्चों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिसमें ग्रीनरी को इंक्रीज किया जाए, इंप्रूव किया जाए एयर क्वालिटी को, और साथ में रिड्यूस किया जाए कार्बन डाइऑक्साइड को, प्रिवेंट होता है सॉइल इरोजन, सपोर्ट मिलती है वाइल्ड लाइफ को भी और मेंटेन होता है वाटर साइकिल भी। इसलिए एफोरेस्टेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने बच्चों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसकी वजह से अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो रेनफॉल भी डिक्रीज होती जा रही है। एफोरेस्टेशन बच्चों हेल्प करता है मेंटेनिंग इकोलॉजिकल बैलेंस में, डिफोरेस्टेशन में डिस्टर्ब करता है नेचुरल एनवायरनमेंट एंड अफेक्ट द लिव्स ऑफ बोथ ह्यूमंस एंड एनिमल्स। तो इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों ध्यान देना चाहिए एफोरेस्टेशन पर। नाउ स्टूडेंट्स वन स्टेप अहेड के अंदर वन महोत्सव, इसका मतलब होता है फॉरेस्ट फेस्टिवल, इसका मतलब होता है एनुअल ट्री प्लांटिंग, जैसे सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया के अंदर अवेयरनेस फैलाने के लिए, ताकि लोगों को अवेयर किया जाए, ताकि वो ट्रीज की वैल्यू समझ पाए, फॉरेस्ट की वैल्यू को समझ पाए। और ये स्टार्ट किया गया था 1950 में बाय के.एम. मुंशी के थ्रू। यूनियन मिनिस्टर ऑफ फॉर एग्रीकल्चर एंड फूड थे बच्चों वो, और इन्होंने लोगों को एनकरेज किया कि इस तरह से पौधों को ज़्यादा लगाना चाहिए, एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए। वन महोत्सव सेलिब्रेट किया जाता है हर साल बच्चों फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई को, और ये शुरू होता है मॉनसून सीजन इन इंडिया के अंदर। डील टाइम ऑफ प्लांटिंग ट्रीज, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इस टाइम पे पेड़ पौधे लगा सकते हो, रेन वाटर आता है तो पौधे बहुत सारे खुद ही ग्रो कर जाते हैं। और स्पेशली बच्चों ये ऐसे एरिया में बताया जाता है ड्यूरिंग द वीक पीपल फ्रॉम डिफरेंट प्रोफेशन, जिसमें फील्ड स्पेशली स्कूल चिल्ड्रन को, टीचर्स को, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, गवर्नमेंटल ग्रुप हैं जो इसमें पार्ट भी लेते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे प्लांटिंग करते हैं। ना स्टूडेंट चिपको मूवमेंट जो काफ़ी फेमस नॉन वायलेंट मूवमेंट रहा है, जिसने प्रोटेक्ट किया एनवायरनमेंट को, वहाँ के ट्रीज को, फॉरेस्ट को बच्चों। और ये शुरू हुआ था 1970s में एक विलेज के अंदर जिसे कहा गया था रानी इन उत्तराखंड। ये बच्चों चिपको का मतलब होता है टू हग करना, किसी की गले लगना। तो इस मूवमेंट के अंदर विलेजर्स थे बच्चों, जो वहाँ के लोकल पीपल थे, उन्होंने अपने ट्रीज को हग कर लिया था ताकि उन ट्रीज को कट नहीं कर पाए कोई भी गवर्नमेंट। तो स्पेशली वीमेन हग किया उन्होंने ट्रीज को, और ताकि उनको कॉन्ट्रैक्ट, जो भी कॉन्ट्रैक्टर थे जिनको ये मिला हुआ था कॉन्ट्रैक्ट कट करने का, तो वो ट्रीज को नहीं कट पाए। तो ये मूवमेंट काफी सक्सेसफुल भी रहा था बच्चों, जो सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा बनाया गया था, मतलब सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा लीड किया गया था। अलॉन्ग विद द गौरी देवी एंड मैनी लोकल विलेजेस ने भी इसमें बढ़ चढ़कर भाग लिया था।
नाउ बच्चों लेट्स प्रैक्टिस में दिए गए हैं सम क्वेश्चंस, यू हैव टू सॉल्व देम। नेम एनी टू टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट विद वन एग्जांपल ऑफ ईच। डिफरेंस बिटवीन एफोरेस्टेशन और डिफोरेस्टेशन लिखेंगे। राइट अ शॉर्ट नोट ऑन वन महोत्सव। व्हाट वाज द सिग्निफिकेंस ऑफ चिपको मूवमेंट। गिव एनी टू यूज ऑफ फॉरेस्ट इन आवर डेली लाइफ। ना सॉइल एंड इट्स फॉर्मेशंस को राइट डाउन करना है बच्चों। सॉइल एंड इट्स फॉर्मेशन क्या होता है तो समझेंगे इसको स्टेप बाय स्टेप। सॉइल इज द टॉप मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ वेयर प्लांट्स ग्रो। तो सॉइल जो होती है बच्चों टॉप मोस्ट लेयर कहलाती है जहां पर पेड़ पौधे उगते हैं, ग्रो करते हैं। ये कंपोज्ड ऑफ द टिनी रॉक पार्टिकल्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, वाटर, एयर, ऑर्गेनिक मैटर, जिसमें डेड प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, ये सभी चीजें। और ये काफी एसेंशियल है हमारी लाइफ के लिए बिकॉज इट सपोर्ट्स प्लांट ग्रोथ, प्रोवाइड्स न्यूट्रिएंट्स एंड होल्ड वाटर। Now step by step process of soil formation बच्चों। soil formation is slow process है that takes hundreds of thousands years। तो यहाँ पर बच्चों सॉइल फॉर्मेशंस को बनने में बहुत टाइम लगता है सॉइल फॉर्म होना। तो स्टेप बाय स्टेप मेथड्स आप इसके देख सकते हैं कैसे सॉइल फॉर्म होती है। सबसे पहले वेदरिंग ऑफ रॉक्स बच्चों। ह्यूज रॉक्स ब्रेक्स डाउन इनटू स्मॉलर पीसेस। जो बड़े बड़े रॉक्स होते हैं बच्चों छोटे छोटे पीसेस में टूट जाते हैं, फ्रेगमेंट कर जाते हैं। वेरियस फैक्टर्स लाइक विंड, हीट, रेन की वजह से कोल्ड ओवर मैनी ईयर्स। और ये प्रोसेस कहलाता है वेदरिंग के थ्रू बच्चों। ये वेदरिंग प्रोसेस ही होता है जिसके थ्रू यहाँ पर रॉक टूट जाती है छोटे छोटे पीसेस में। आई एम ब्रेकिंग इनटू स्मॉलर पार्टिकल्स। अब ये फ्रेगमेंटेड रॉक्स होती हैं बच्चों और ज्यादा छोटे छोटे स्मॉलर और पाउडरी स्ट्रक्चर में चेंज हो जाती है। ये फॉर्मेशन ऑफ सैंड, सिल्ट एंड क्ले ओवर टाइम। नाउ नेक्स्ट मिक्सिंग विद ऑर्गेनिक मैटर। और धीरे धीरे ये ऑर्गेनिक मैटर के साथ मिक्स हो जाती है, डेड प्लांट्स के साथ, एनिमल्स के साथ कंपोज करती है और मिक्स हो जाती है रॉक पार्टिकल्स के साथ, सैंड के साथ, सिल्ट के साथ, विच क्रिएट ह्यूमस एंड न्यूट्रिशन टू द सॉइल। नाउ सॉइल लेयर्स फॉर्म with the period of time over the thousand soil is segmented into soil horizons and such as the topsoil, subsoil and bedrock with different composition। उसके बाद बच्चों सॉइल रेडी है फॉर लाइफ के लिए। द फाइनल सॉइल ऑब्टेन्ड आफ्टर नंबर ऑफ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कंटेन्स, जिसमें मिनरल्स होते हैं, वाटर भी होता है, एयर होता है, सफिशिएंट न्यूट्रिशन पाए जाते हैं जो प्लांट्स के ग्रोथ के लिए काफी हेल्पफुल है, सूटेबल भी है। नाउ टाइप्स ऑफ सॉइल बच्चों। सॉइल कितनी तरह की होती है? सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल बेस्ड ऑन देयर टेक्सचर पर डिपेंड होता है बच्चों कि उसके बेस देख सकते हो, कंपोजिशन कैसा है, एबिलिटी टू होल्ड वाटर कितनी है उसकी, या ईच सॉइल टाइप ऑफ द सूटेबल फॉर ग्रोइंग सर्टेन क्रॉप्स। नाउ सैंडी सॉइल। सैंडी सॉइल बच्चों लाइट होती है, ड्राई होती है, कंपोज्ड होती है ऑफ लार्ज पार्टिकल्स। इट डज नॉट हैव गुड वाटर होल्डिंग कैपेसिटी। और सैंडी सॉइल में बच्चों वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत कम होती है, बट इट इज गुड फॉर क्रॉप्स लाइक कैरेट्स, पीनट्स एंड पोटैटोज के लिए अच्छी है। क्लेई सॉइल की बात करते हैं तो ये बनी होती है बच्चों फाइन पार्टिकल्स के साथ और ये होल्ड करती है वाटर को फॉर एक लॉन्ग टाइम के लिए, मेकिंग इट सूटेबल फॉर राइस और पैडी के लिए काफी अच्छी है। एंड डेमेरिट ऑफ दिस सॉइल इज स्टिकी एंड हार्ड टू प्लाउ। नाउ लूमी सॉइल बच्चों ये कॉन्टिन्यूड सैंड, क्ले एंड सिल्ट होती है। ये कंसीडर करता है बेस्ट सॉइल के रूप में फॉर फार्मिंग पर्पस बिकॉज इट हैज गुड वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बच्चों लोमी सॉइल के अंदर पाई जाती है और ये न्यूट्रिशंस में भी काफी रिच होती है। देन क्रॉप्स को ग्रो करने में जैसे कि वीट, शुगरकेन, पल्सेस और वेजिटेबल्स में लूमी सॉइल का यूज किया जाता है। नाउ नेक्स्ट है बच्चों लेटराइट सॉइल। ये भी एक सॉइल का टाइप होता है जो हाईली रिच होती है, जिसमें आयरन, एल्युमिनियम पाया जाता है, बट लो इन फर्टिलिटी बिकॉज इट लूजेज इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन ड्यू टू द हैवी रेनफॉल। और यूजुअली बच्चों रेड और ब्राउन कलर में पाई जाती है, हिली एरिया में पाई जाती है, हाई रेनफॉल एरिया में ये पाई जाती है जैसे कि केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, ओडिशा के अंदर बच्चों ये सॉइल देखने को मिलती है, काफी फर्टाइल भी होती है ये। ब्लैक सॉइल बच्चों, ब्लैक सॉइल ऑल्सो एज द रेगुर सॉइल भी इसे नाम दिया जाता है बच्चों। कॉटन और ग्राउंड नट के लिए काफी परफेक्ट सॉइल है और इसमें बच्चों मॉइस्चर भी पाया जाता है एंड ये फार्मर्स का यूज करते हैं। अबाउट द डिटेल्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल दे कैन चूज द राइट क्रॉप्स फॉर बेटर यील्ड। नाउ स्टूडेंट्स सैंडी सॉइल, क्लेई सॉइल, लूमी सॉइल, लेटराइट सॉइल और ब्लैक सॉइल यहाँ पर दी गई है पिक्चर में। एक्टिविटी में बच्चों सॉइल कलेक्शन, तो बच्चे यहाँ पर सॉइल के सैंपल्स को कलेक्ट करेंगे डिफरेंट प्लेसेस से, अपने गार्डन, पार्क से, रोड साइड से, स्कूल से, फार्म से और अपनी फैमिली मेम्बर्स की हेल्प से बच्चों आपको जाना है, ऑब्जर्व भी करना है, कलर, टेक्सचर, मॉइस्चर, स्मेल उनकी कैसी है ये सभी बच्चों देखेंगे और प्रॉपर तरीके से अपने टीचर को भी प्रेजेंट करेंगे। नाउ रॉक्स एंड देयर टाइप्स बच्चों, रॉक्स और उसके कितने प्रकार होते हैं उनके पढ़ेंगे। रॉक इज अ नेचुरल सॉलिड मटेरियल होता है जो पाया जाता है अर्थ सरफेस पर एज वेल एज डीप डाउन इनसाइड इट।
Rocks contained more and more minerals from the earth crust. They are very useful in our daily life. बच्चों हमारी डेली लाइफ में रॉक्स काफ़ी यूजफुल होते हैं, घर बनाने में, रोड बनाने में, स्टैचू बनते हैं, वॉल्स बनाए जाते हैं, फ्लावर्स बनाए जाते हैं, इवन ग्राइंड किया जाता है ग्रेन्स को इन स्टोन मिल्स में। बेस्ड ऑन शेप के बेस पर बच्चों रॉक को यहाँ पर देखा जाता है और यूज़ भी किया जाता है। राउंडेड है, एंगुलर है, स्मूथ है, रफ है, ये डिपेंड होता है बच्चों कि वेदर के कंडीशन पर। रॉक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों नेचर का और हैव मेनी यूजेज है। कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं, इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं और डेली लाइफ में भी रॉक्स का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है स्टूडेंट्स रॉक्स एंड देयर टाइप्स। तो बच्चों रॉक एक नेचुरल सॉलिड मटेरियल होता है जो अर्थ सरफेस पर पाया जाता है एज वेल एज डीप डाउन इनसाइड के अंदर भी मिलता है। रॉक्स में जो एक या ज़्यादा मिनरल्स मिलते हैं, फॉर्म होते हैं अर्थ क्रस्ट के में एंड दे आर वेरी यूजफुल इन आवर डेली लाइफ। और डेली लाइफ में बच्चों रॉक्स बहुत ज़्यादा हमारे लिए एसेंशियल भी हैं और यूजफुल भी हैं। इनसे बच्चों हम घर बनाते हैं, रोड्स बनाते हैं, स्टैचूज, वॉल्स, फ्लावर्स एंड ग्राइंड करते हुए ग्रेन्स को यहाँ पर प्रॉपर तरीके से बनाया जाता है। उनको सोप या फिर किसी भी तरीके से बच्चों शेप वगैरह दी जाती है, मतलब शेप देना। रॉक्स में भी राउंडेड, एंगुलर, स्मूथ, रफ, डिपेंडिंग ऑन हाउ दे आर फॉर्म्ड और वेदर्ड। सो रॉक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है नेचर का बच्चों एंड हैव मेनी यूजेस इन कंस्ट्रक्शन, इंडस्ट्रीज एंड डेली लाइफ में भी इसका यूज होता है। रॉक्स बच्चों मेनली क्लासिफाइड है 3 कैटेगरी में बेस्ड ऑन हाउ दे आर फॉर्म्ड। सबसे पहले इग्नियस कहलाता है, सेडिमेंट्री और मेटाफोरिक रॉक्स होती है बच्चों। इग्नियस रॉक जो होती है वो फॉर्म्ड होती है जब मोल्टन लावा या मैग्मा जिसे कहते हैं जब वो ठंडा हो जाता है, उसके बाद ही वो सख्त भी बन जाता है। सो दे ऑल्सो नॉन एज द प्राइमरी रॉक। आप इसको प्राइमरी रॉक से भी जान सकते हो, हार्ड और स्ट्रॉन्ग भी होता है। इसका एग्जाम्पल है बच्चों ग्रेनाइट एंड बेसॉल्ट। नाउ सेडिमेंट्री रॉक्स फॉर्म होता है बच्चों डिपोजिशन ऑफ लेयर्स ऑफ सैंड से, मर्ड, मिनरल्स विद पीरियड ऑफ टाइम से। नाउ बच्चों इसमें कंप्रेस होते हैं इनके लेयर्स आपस में और इसलिए सॉलिड बन जाते हैं। दे ऑफन कंटेन फॉसिल्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। एग्जांपल है इसके सैंडस्टोन एंड लाइमस्टोन। नाउ थर्ड कैटेगरी कहलाती है मेटाफोरिक रॉक्स की बच्चों, जो फॉर्म्ड होती है व्हेन द इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स चेंज करते हैं अपने स्ट्रक्चर को, फॉर्म को ड्यू टू हाई हीट की वजह से और प्रेशर रहता है बच्चों इनसाइड द अर्थ। सो ये रॉक हार्डर होती है, समटाइम्स शाइनी भी होती हैं। इनके एग्जांपल्स की बात करेंगे तो बच्चों इसमें है मार्बल एंड स्लेट। ईच टाइप ऑफ रॉक्स हैज डिफरेंट प्रॉपर्टीज बच्चों, सबकी अलग अलग प्रॉपर्टीज होती है जो यूज की जाती है कंस्ट्रक्शन में, डेकोरेशन एंड इंडस्ट्रीज में। नाउ बच्चों आप देख सकते हैं इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री एंड ये कहलाती है मेटामॉर्फिक रॉक। मिनरल्स एंड और क्या होते हैं बच्चों? मिनरल्स इज नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस दैट इज फाउंड इन द अर्थ क्रस्ट फॉर्म्ड बाय नेचुरल प्रोसेसेस। तो यहाँ पर बच्चों मिनरल्स की जब बात करते हैं, एक नेचुरल ऑकरिंग सब्सटेंस है जो पाया जाता है अर्थ क्रस्ट में एंड फॉर्म्ड होता है नेचुरल प्रोसेस के थ्रू। देन डेफिनेट केमिकल स्ट्रक्चर इसके अंदर पाया जाता है जो एक या एक से ज़्यादा एलिमेंट्स को कंपोज करते हुए बनाया जाता है। मिनरल्स आर यूज्ड इन मेकिंग टूल्स। और मिनरल्स का बच्चों हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं, क्या यूज़ है? तो हम इनसे टूल्स बनाते हैं, ज्वेलरी बनाते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं, इवन मेडिसिन में भी इनका यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल है बच्चों गोल्ड। गोल्ड एक मिनरल है जो पाया जाता है प्योर फॉर्म में और ज्वेलरी या कॉइन्स बनाने के ये काम में आता है। An ore can be defined as rock or minerals from which a metal can be extracted through step-by-step procedure profitably. एग्जाम्पल है बच्चों ओर्स इंक्लूड करता है जिसमें बॉक्साइड आता है, और ऑफ एल्युमिनियम एंड द हेमेटाइट और ऑफ आयरन। नाउ लेट्स प्रैक्टिस के अंदर बच्चों सम क्वेश्चंस आर हियर। मेंशन द स्टेप्स इन्वॉल्व्ड इन सॉइल फॉर्मेशन। डिफाइन करेंगे सैंडी सॉइल को, डिफाइन करना इग्नियस रॉक को भी, एंड डिफरेंस बिटवीन द सेडिमेंट्री एंड द मेटामॉर्फिक रॉक्स के बारे में लिखेंगे। राइट अ शॉर्ट नोट ऑन लेटराइट सॉइल। नाउ फ्यूल क्या होता है बच्चों? इट इज द सब्सटेंस दैट प्रोवाइड अस एनर्जी व्हाट इट इज इग्निटेड। Now this energy is used for various purposes like cooking food में काम आता है, रनिंग कार्स में फ्यूल यूज होता है बच्चों, जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी में भी और अदर एक्टिविटीज में भी हम फ्यूल का यूज करते हैं। फ्यूल्स आर ग्रुप्ड इनटू 3 टाइप्स बेस्ड ऑन देयर फॉर्म। तो ये बच्चों सॉलिड में भी हो सकता है फ्यूल, लिक्विड में भी या गैस फॉर्म में भी। सॉलिड फ्यूल्स में बच्चों इंक्लूड होते हैं वुड, कोल, चारकोल एंड काउडर केक्स एंड कॉमनली यूज किए जाते हैं घर पर और पावर प्लांट्स में। लिक्विड
जो लिक्विड फॉर्म्स बच्चों जिन्हें कहा जाता है, ये इसमें पेट्रोल, डीजल, केरोसिन यूज़ किए जाते हैं, मोस्टली व्हीकल्स में और मशीन्स में यूज़ करते हैं। और गैसियस फ्यूल्स भी होते हैं जिसमें एलपीजी है और सीएनजी गैस का यूज़ किया जाता है। बायोगैस में भी यूज़ किया जाता है जिसको कुकिंग और हीटिंग प्रोसेस के लिए यूज़ किया जाता है। नाउ फॉसिल फ्यूल्स एंड इट्स फॉर्मेशन, दे आर द नेचुरल फ्यूल्स कहलाते हैं, जिसमें कोल आता है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है। ये फॉर्म्ड होते हैं बच्चों डेड रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, जो बहुत सालों साल पहले, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो पहले कहीं ना कहीं बच्चों ये बरीड हो गए थे डीप इनसाइड द अर्थ। तो तब ये बच्चों फॉर्म किए गए। फॉर्मेशन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स जो स्लो नेचुरल प्रोसेस है जिससे मिलियंस ऑफ ईयर्स में हमें ये मिलते हैं। और ये प्रोसेस बच्चों डेड प्लांट्स और एनिमल्स के थ्रू ही आता है जो डेड हो गए थे, उसके बाद ये स्वैम कर जाते हैं सीज, बरीड और अंडर मड एंड सैंड के नीचे। विद द पीरियड ऑफ टाइम के अंदर ही बच्चों ये कवर्ड हो जाते हैं लेयर्स ऑफ सॉइल से, सैंड से और रॉक से। बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसमें प्रेशर होता है, हीट होता है, अर्थ के नीचे क्रस्ट में चेंजेस होते हैं और इस वजह से ये कोल, ऑयल और नेचुरल गैस हमें मिलती है। नाउ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ फॉसिल फ्यूल्स। बच्चों फॉसिल फ्यूल्स मोस्टली यूज किए जाते हैं, क्यों? क्योंकि ये बच्चों काफ़ी इजी होते हैं ट्रांसपोर्ट में और एक ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी भी प्रोवाइड कराते हैं फ्रॉम अ स्मॉल क्वांटिटी, और हाईली एफिशिएंट है बच्चों। ये प्रोड्यूस करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को भी, रन व्हीकल कर सकते हो, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के लिए यूज होता है और पावर इंडस्ट्रीज में भी इनका यूज किया जाता है। टेक्नोलॉजी फॉर यूजिंग फॉसिल फ्यूल्स इज ऑलरेडी वेल डेवलप्ड एंड अवेलेबल इन मोस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। फॉसिल फ्यूल्स प्रोवाइड कराते हैं बच्चों रिलायबल सोर्स ऑफ एनर्जी को एंड दे आर नॉट अफेक्टेड बाय वेदर कंडीशंस लाइक सोलर और विंड एनर्जी की तरह इफेक्ट नहीं होते वेदर से। देन बच्चों इसके बावजूद भी बेनिफिट हैं फॉसिल फ्यूल्स के, लेकिन न्यूमरस डीमेरिट्स भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जब फॉसिल फ्यूल्स को बच्चों बर्न किया जाता है, हार्मफुल गैसेस यहाँ पर रिलीज होती है जो एटमॉस्फेयर के लिए हार्मफुल है, जिसमें आप देख सकते हो सच एज कार्बन डाइऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड का नाम आता है, जिससे एयर पोल्यूशन बढ़ता है, ग्लोबल वार्मिंग होती है और हीटिंग अप ऑफ द अर्थ की वजह से ये सभी प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं बच्चों, ये मिलियंस ऑफ ईयर्स फॉर्म होते हैं इनको बनाने में और फ्यूचर्स में इनको इवेंचुअली बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम इनको कंजर्व करके रखें। नाउ ओजोन डिप्लेशंस, ये बहुत सारी चीज़ें हैं बच्चों जो इनका इफेक्ट देखने को मिलता है। एयर पोल्यूशन जो फॉसिल फ्यूल्स की वजह से होता है, एक सीरियस हेल्थ डिसीज भी जैसे अस्थमा और हार्ट डिसीज भी इसकी वजह से हो सकते हैं। Now ways to preserve fossil fuels बच्चों, तो there are several ways to preserve our fossil fuels। सबसे पहले use energy efficient LED bulbs और electric appliances का यूज करें। Turn off electronics devices when not in use। Use public transport vehicles, carpools, bicycle और walk instead of using personal vehicles। Switch to renewable resources of energy like solar, wind and hydropower। Use cleaner fuels like CNG or LPG instead of coal or diesel which produce harmful gases। Install solar panels at home, schools, universities, office to reduce electricity use। Recycle and reuse the process and avoid wastage of fuels while cooking or driving। Plant more trees, example afforestation to keep the environment green। Spread awareness about saving energy and protecting fossil fuels through movements, seminars and media। ना बच्चों वन स्टेप अहेड में दिया गया नेचुरल गैस इज अ टाइप ऑफ फॉसिल फ्यूल है जो बच्चों बहुत टाइम पहले आज सरफेस के नीचे मतलब दब गई थी वो चीज़ें, उसकी वजह से होता है कॉइल डिपॉजिट हो जाता है, कलरलेस होते हैं, ओडोरलेस गैस भी बच्चों यहाँ पे कंस्टिट्यूट मेनली मीथेन गैस पाई जाती है। नेचुरल गैस जो है वो फॉर्म हुई थी बच्चों मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो व्हेन द बरीड रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड सी एनिमल्स। तो बच्चों यहाँ फैक्टर्स की बात की जाए तो लाइक हीट और प्रेशर ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और ये गैस फॉर्म में बदल जाते हैं। नेचुरल गैस यूज़ की जाती है वाइडली कुकिंग इन होम एंड प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिसिटी, हीटिंग वाटर के लिए, रनिंग व्हीकल्स के लिए और इंडस्ट्रीज में भी इनका यूज किया जाता है। नाउ बच्चों इट हैज मेनी एडवांटेजेस बिकॉज इट डज नॉट प्रोड्यूस हार्मफुल गैसेज और साथ में ये लेस पॉल्यूशन भी करती हैं। नेक्स्ट है बच्चों एक्टिविटी सर्वे ऑन व्हीकल फ्यूल यूज। तो एक्टिविटी में स्टूडेंट्स कंडक्ट करेंगे एक सर्वे व्हीकल एंड इसमें यूज़ करना है बाय देयर फैमिली और नेबर्स इन सोसाइटी में और फाइंड आउट करना है कि टाइप ऑफ फ्यूल वो किस तरह का यूज़ करते हैं। एक टेबल बनाएंगे चार्ट पेपर पर और रिकॉर्ड करेंगे डाटा क्लियरली तरीके से। नाउ लेट्स प्रैक्टिस में दिए गए सम क्वेश्चन बच्चों। गिव एनी टू यूजेस ऑफ नेचुरल गैस लिखेंगे, डिफाइन फॉसिल फ्यूल्स, मेंशन एनी टू मेथड्स टू प्रिजर्व फॉसिल फ्यूल्स, गिव एनी टू एग्जांपल ऑफ फ्यूल्स, डिफरेंशिएट बिटवीन ओर एंड मिनरल्स।
देन लेट्स समराइज के अंदर दिए गए हैं सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बच्चों जो यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट है चैप्टर से रिलेटेड. लेट्स रीड देम. Renewable sources are available in nature in large amounts and do not deplete easily as they get depleted naturally. Non-renewable resources can also cause pollution and contributes to global warming by damaging the environment. Air is a mixture of gases that surrounds the earth and is very important for the survival of all living beings. The amount of water vapor in the air keeps varying and causes humidity, cloud formation and rainfall. In modern times, windmills are called wind turbines and are widely used in wind farms to supply electricity to homes, offices and industries. Most of the water available on earth is salty, found in oceans and seas, which is not suitable for drinking or irrigation. One major type of pollution is water pollution, which happens when harmful chemicals, waste or sewage are dumped into rivers, lakes, ponds or oceans. Water conservation means using water wisely and avoiding wastage. There are many effective methods to conserve water in our day-to-day life. The sun is the main source of energy for various life forms on earth. Both plants and animals depend on it directly or indirectly for their survival. Forests are very useful and must be protected and conserved for the health of our planet and future generation. Afforestation helps in maintaining ecological balance. Deforestation disturbs the natural environment and affects the lives of both humans and animals. One Mahotsav is a reminder that planting and protecting trees is not just an activity for people, but an responsibility for keeping the planet healthy and green. नाउ स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं. रिन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं बच्चों? These are those natural resources that can be replaced or renewed with period of time. Now windmill, it is a man-made machine that uses the power of the wind to produce electricity. Pollution, the pressure of harmful or undesirable substances in the environment that causes damage to air, water, soil or living things. Now step well, it is a traditional water storage structure built deep into the ground, mainly in dry regions of India. Afforestation, it means planting trees in an area where there were no trees planted before or where the number of trees has become very low. Deforestation, it is the cutting down or removal of trees in large number from forest or green areas, usually for farming, building roads, making furniture or construction purposes. Minerals, it is a natural occurring substances that is found in the earth crust formed by natural processes. Ore, it can be defined as rock or mineral from which a metal can be extracted through step-by-step procedures profitably. Fuel, it is a substance that provides us energy when it is ignited. Fossil fuels, they are the natural fuels such as coal, petroleum and natural gas that are formed from the dead remains of plants and animals buried deep down the earth's surface millions of years ago. Now students, तो यहीं पर हमारा चैप्टर फिनिश होता है. तो चैप्टर से रिलेटेड अब करेंगे एक्सरसाइज. तो एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है स्टूडेंट्स. लेट्स सॉल्व इट. ए पार्ट में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दिए गए हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए रिन्यूएबल रिसोर्स ऑफ एनर्जी? रिन्यूएबल रिसोर्स ऑफ एनर्जी बच्चों इनमें से कौन सा है? कोल है, पेट्रोलियम है, सनलाइट है, नेचुरल गैस. तो यह बच्चों सनलाइट इज द करेक्ट ऑप्शन हियर. नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट कंप्लीट करेंगे बी पार्ट. फिल इन द ब्लैंक. सोलर एनर्जी ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सन इज अ रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कहलाएगा बच्चों. देन नेक्स्ट सी पार्ट. मैच द फॉलोइंग कंप्लीट करेंगे. रेन वाटर हार्वेस्टिंग बच्चों कलेक्टिंग एंड स्टोरिंग रेन वाटर. ई पार्ट से आपने मैच करना है फर्स्ट को, इसी तरह रिमेनिंग को भी मैच करेंगे बच्चों. डी पार्ट स्टेट वेदर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स. सो प्लांटिंग ट्रीज ड्यूरिंग वन महोत्सव हेल्प्स इन प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट एज वेल एज मेंटेनिंग द इकोसिस्टम. यस, दिस इज द ट्रू स्टेटमेंट. नाउ स्टूडेंट्स ई पार्ट में नेम द फॉलोइंग कंप्लीट करना है अपने. द कंपोनेंट्स ऑफ सॉइल दैट होल्ड्स वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स नाइसली. तो ये बच्चों लूमी सॉइल कहलाएगी. देन शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस भी बच्चों कंप्लीट करने हैं आपने खुद से.
नाउ नेक्स्ट दिए गए हैं बच्चों यहाँ पर हायर होल्डर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के बेस पर क्वेश्चन एंड लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस बच्चों। नाउ स्टूडेंट्स यहीं पर हमारा की पॉइंट्स के साथ ही चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है, तो इसको पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे, अंडरस्टैंड करते हुए रिमेनिंग एक्सरसाइज भी खुद से जरूर कंप्लीट कर लेंगे। स्टूडेंट्स डोंट फॉरगेट टू कंप्लीट द एक्सरसाइज which is related to this chapter.